Alekum, Namaskar, Namaste, Sat Sri Akal, Khushaamdeed, Bhalikaar, Welcome. Today I'm going to tell you how to make a popcorn without microwave. It is so simple and easy. और ये रेसिपी मैं आपको बताने जा रहा हूँ सिंधी में, उर्दू में और टूटी-फूटी इंग्लिश में, but with attitude. इसके लिए you don't need to wear the chef cap. You don't need to wear the chef coat. बस इसके लिए आपको क्या चाहिए मैं आपको बताने जा रहा हूँ. सिंपल सी चीज़ है, मकई के दाने जिसे कॉर्न कहते हैं, जिसे हम सिंधी में क्या कहते हैं, जिसे हम सिंधी में कहते हैं संगजा दाना. संगजा दाना आपको उसके लिए चाहिए पतीला. व्हाट इज पतीला? सिंधी में इसको हांडी कहते हैं. एंड यू नीड पैन काइंड ऑफ अ थिंग, इट्स वेरी सिंपल. और नमक चाहिए, घी चाहिए और दैट्स इट. खुले संग के दाने, मकई के दाने, पॉपकॉर्न तैयार. तो ये जो है ये कॉर्न है. ये स्वीट कॉर्न भी होते हैं, थोड़े से वो डिफरेंट होते हैं. ये थोड़े डिफरेंट है. प्योर कॉर्न बीन्स हैं, ऐसे कॉर्न बीन्स. This is on very simple recipe. I'm telling you, this is without microwave oven. This is so simple. पतीला चाहिए, नमक चाहिए, घी चाहिए और कुछ भी ज़रूरत नहीं है आपको इसके लिए. और ये रेसिपी बिल्कुल गरीबाने तरीके से आप तव्हांखे ठाहिण सेखारींदुसि. सो सिंपल. सो स्टे विद मी. तो जी पॉपकॉर्न बनाने के लिए आपको चाहिए एक पतीला. उसमें आप घी शामिल कर लें और थोड़े से उसमें पॉपकॉर्न डाल लें और थोड़ा सा दूर हो जाएं क्योंकि ये आपके मुंह में भी लग सकते हैं. थोड़ा सा चम्मच हिला लें और चम्मच हिलाने के बाद आप इसमें नमक शामिल कर लें. नमक शामिल करने के बाद इसको आप ढाँपते हैं और देखते ही देखते थोड़ी देर में आपके होममेड पॉपकॉर्न इज़ रेडी टू ईट. ये देखें, ज़बरदस्त पॉपकॉर्न रेडी हैं, आपके लिए तैयार हैं. पॉपकॉर्न तैयार. और देखते ही देखते थोड़ी देर में पॉपकॉर्न खाने के लिए तैयार है. Thank you so much for watching my video. Please do like, comment and subscribe my channel.